Very good morning and Jai Hind students. How are you all? Hope you all are doing fine and enjoying your online classes. Well, continuing with chapter number first, let's take a quick recap that we are done with the topic farming in Palampur. The very first point was land is fixed, in which we have discussed that no land is remain idle. As all of the or some of the wastelands in the village had been converted to cultivable land. Then comes to second point, that is there a way one can grow more from the same land? Yes, that was multiple cropping, and in this topic we have discussed about the modern farming and traditional farming method, right? Okay, then comes the third point, which was will the land sustain? Will the land sustain means if, land being a natural resource, so when we are using the modern farming method, right, we must take care of the environment to ensure future development of agriculture. Land ki fertility modern farming method use karne se aisi nahi rehti jaisi honi chahiye, theek hai? As land is a natural resource, we should take care of it properly. Then comes the another point, that is how is land distributed between the farmers of Palampur. This we have discussed with the help of this picture. Ki land kis tarah se village Palampur mein distributed hai among the farmers. The fifth point was who will provide the labor. Medium or large farmer hire karte hai farm laborers kaam karne ke liye apne field par. Theek hai? Labor kahan se aati hai villages mein. This we have discussed in this point. Then there was sixth point, that is the capital needed in farming. Paisa kahan se aata hai? Borrow karte hain. Kis se borrow karte hain? Money lender se, trader se, theek hai? Large farmer se paisa borrow karte hain, jisme humne Savita ka example bhi padha tha. Then we are already done with these, fill in the blanks. Okay. The seventh point was sale of surplus farm product. Jab farmers किसी भी चीज़ का प्रोडक्शन करते हैं तो कुछ सेल्फ कंजम्पशन के लिए रख लेते हैं, बाकी मार्केट में सेल कर देते हैं, जिसमें वी डिस्कस्ड द एग्जांपल ऑफ तेजपाल. तेजपाल कुछ पैसे को मनी को इन्वेस्ट कर लेता है, बैंक में डिपॉजिट कर देता है, कुछ से फिक्स्ड एसेट्स बोरो कर लेता है, कुछ को वो यूज़ करता है कि अपकमिंग सेशन में मैं उस पैसे को यूज़ कर सकता हूँ, किसी को लेंड कर सकता हूँ वो मनी, ठीक है. So this was about all about the topic farming in Palampur. Now comes the non-farming activities in Palampur, in which means apart from only farming activities, there are some non-farming activities also, and only 25% of the people working in Palampur are engaged in activities other than agriculture. Baki ke 75% log sab they are involved in farming in Palampur. Right, their main occupation is farming. Only 25% of people are engaged in the activities other than agriculture, in which we have discussed the very first point, that is dairy. Jisme what people used to do, the people feed their buffaloes with jowar, bajras, grass, aur wo kya karte hai, they sold the milk in Raiganj. Ek one of the activity was dairy, which is a most common activity in any of the village, theek hai, because they generally, you know, keep buffaloes and cows. Second example was small scale manufacturing in Palampur. See, it is not like the big factories, unlike the manufacturing take place in big factories in town and cities. Palampur mein bahut small scale par production hota tha. Bahut small scale pe production kis cheez ka hota tha beta? वी हैव डिस्कस द एग्जाम्पल ऑफ मिश्री लाल, जिसमें मिश्री लाल ने एक शुगर केन क्रशर मशीन खरीदी, जिससे वो शुगर केन को क्रश करके क्या करता था, उसको कन्वर्ट करता था जैगरी में, ठीक है, और फार्मर्स को सोल्ड कर देता था. करीम का एग्जाम्पल पढ़ा हमने, जिसमें करीम ने कुछ कंप्यूटर्स खरीदे, जिन्हें नॉलेज थी कंप्यूटर क्लासेस देने की, कंप्यूटर्स की नॉलेज थी विलेज में. देर वर टू वुमेन्स, उन्हें उसने हायर किया और वो उससे छोटा मोटा काम करके उससे वो कुछ अर्निंग कर लेता था, ठीक है. देन कम्स दी शॉपकीपर्स ऑफ पालमपुर. पालमपुर में शॉप्स भी थी. वॉट इज़ इन दैट, दिस वी विल डिस्कस टूडे.
people involved in trade, trade means exchange of goods, right? And are not many in Palampur. Okay. Only few people were involved in such kind of activities, like only few, the traders of Palampur are shopkeepers. जो व्यापारी थे वो shopkeepers थे. What they used to do, वो wholesale में market से जाकर, जो market में wholesale की shops होती है ना, जहाँ पर थोक में सामान मिलता है, वो थोक में एक बार में सामान लेकर आते थे, and they sell them in the village. आप क्या देख सकते हो, small general store village में देख सकते हो, जहाँ पर राइस, वीट, शुगर, टी, ऑयल, बिस्किट, रस्क, सोप, टूथपेस्ट, बैटरीज, कैंडल्स, नोटबुक, पेन, पेंसिल, इवन सम क्लोथ. व्हाट दे यूज टू डू, दे गो टू द मार्केट वंस इन अ वीक, वंस इन अ मंथ, ट्वाइस इन अ मंथ, और क्या करते थे, होलसेल में सामान लेकर आ जाते हैं, वो सारा छोटा मोटा सामान सब लेकर आ जाते हैं, ठीक है. A few of the families whose houses are close to the bus stand have used a part of the space to open small shops. कुछ families जिनका घर bus stand के पास था, वो उसका कुछ part अपना छोटी shops खोलने में use कर लेते थे. They sell eatables, chips, cold drinks, ठीक है ना, kind of. तो shopkeepers की अगर हम बात करते हैं पालमपुर में, तो what the people used to do, they buy various goods from the wholesale market in the cities, और उसको गांव में sell करते थे. जिनका घर bus stand के पास होता था, वो वहाँ पर अपना कुछ space लेकर एक shop छोटी सी खोल लेते थे, ताकि जितने आने जाने वाले लोग हैं, they can buy eatables from them. This was their source of earning. Then comes the fourth one, that was transport, a fast developing sector. In ninth class, you must have read this, in tertiary sector, transport comes, or which is a very fast developing sector. There are variety of vehicles on the road. आपको पता है, पहले लेक्चर में, I have just told you in the very first lecture, कि transport की कोई problem नहीं है. Roads are very good, roads are very fine there in Palampur, and it is connected to many other cities and towns. ठीक है, so they are connecting Palampur to Raiganj, जहाँ पर रिक्शा वाला, टांगे वालास, जीप, ट्रैक्टर, ट्रक ड्राइवर्स एंड पीपल ड्राइविंग दी ट्रेडिशनल बुलक कार्स या बुग्गी जिसे कहते हैं, ठीक है, इन दी ट्रांसपोर्ट सर्विसेज, दे फेरी पीपल, लोगों को यहाँ से वहाँ और सामान को यहाँ से वहाँ पहुँचाते हैं, उसके बदले में पैसा लेते हैं. द नंबर ऑफ पीपल इन्वॉल्व्ड इन ट्रांसपोर्ट हैज़ ग्रोन ओवर द लास्ट सेवरल ईयर. अगर हम पिछले कई सालों की बात करें, तो बहुत सारे लोग इन चीज़ों में इन्वॉल्व हुए हैं, ट्रांसपोर्ट में, ट्रांसपोर्ट के बिजनेस के साथ. लाइक देर इज एन एग्जाम्पल गिवन हियर इन योर बुक, किशोरा इज अ फार्म लेबरर. फार्म लेबरर मीन्स ही इज लैंडलेस, ही हैज नो लैंड. तो वो या तो लार्ज फार्मर्स के या मीडियम फार्मर्स के लैंड पर काम करता है. लाइक अदर सच लेबरर्स, किशोरा फाउंड इट डिफिकल्ट टू मीट हिज फैमिली नीड्स फ्रॉम द वेजेस ही रिसीव्ड. अब दिस वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड कि फार्म लेबरर्स को, दो द स्केल इज़ हाई एज पर द गवर्नमेंट, बट लार्ज और मीडियम फार्मर्स उन्हें उतना नहीं देते हैं, बिकॉज उनको पता है दे हैव नो अदर ऑप्शन. उनके पास लैंड नहीं है, शहर वो जा नहीं पाएंगे, गाँव में अपनी फैमिली को देखना है, तो वो जितना पे करते हैं उनको, वो उनके लिए सफिशेंट हो जाता है. अब किशोरा के लिए उस चीज़ के साथ डीलअप करना, मीटिंग हिज यू नो फैमिली नीड्स, वॉज वेरी डिफिकल्ट. सो फ्यू ईयर्स बैक, किशोरा टुक अ लोन. गवर्नमेंट फार्मर्स के लिए स्कीम निकालती रहती है, एक गवर्नमेंट की स्कीम निकली, तभी किशोरा ने लोन लिया बहुत ही चीप रेट पर, ठीक है, जो कि स्पेशली पुअर लैंडलेस हाउसहोल्ड्स के लिए था, जिनके पास ज़मीन नहीं है, राइट. इट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट टू लुक आफ्टर दोज लैंडलेस पीपल, पुअर पीपल रिजाइडिंग इन विलेजेस. तो वो स्कीम निकालते रहते हैं हर बार कुछ नई नई. उस स्कीम के चलते किशोरा ने लोन लिया गवर्नमेंट से बहुत चीप रेट पर, गवर्नमेंट इंटरेस्ट, चीप इंटरेस्ट पर. गवर्नमेंट बॉट, सॉरी, किशोरा बॉट अ बफेलो विद दिस मनी. किशोरा ने उस मनी को कहाँ इन्वेस्ट किया, ही बॉट अ बफेलो विद दैट मनी. अब उसने बफेलो का मिल्क सेल आउट करना शुरू कर दिया था, जिससे उसको एक एक्स्ट्रा अर्निंग हो गई थी. फर्दर ही हैज़ अटैच्ड अ वुडन कार्ट. देखो फिर उसने क्या किया, उस बफेलो के साथ उसने वुडन कार्ट को अटैच कर दिया. जैसे जैसे उसको अर्निंग हुई, उसने एक वुडन कार्ट खरीदा. ही अटैच दैट वुडन कार्ट टू द बफेलो एंड यूज इट टू ट्रांसपोर्ट वेरियस आइटम्स.
उसको रिवर गंगा से जाकर क्ले लानी होती थी फॉर द पॉटर्स, या कभी कभी शाहपुर जाना पड़ता था विद अ लोड ऑफ जेगरी और अदर कमोडिटीज, राइट। एवरी मंथ ही गेट सम वर्क इन ट्रांसपोर्ट, तो उसको हर महीने कुछ ना कुछ काम मिल जाता था। आइदर ही नीड टू ब्रिंग बैक क्ले फॉर द पॉटर्स, या उसको जेगरी पहुँचानी होती थी शाहपुर तक। एज अ रिजल्ट किशोरा इज एबल टू अर्न मोर देन वॉट ही यूज टू डू सम ईयर्स बैक। अब किशोरा इज़ अ लैंडलेस लेबर, जो कि एक फार्म लेबरर है, उसको इतना डेली वेजेस नहीं मिल पाते हैं जिससे उसकी फैमिली की नीड पूरी हो जाए। ही हैज़ टू लुक फॉर सम अदर ऑप्शन ऑल्सो, सो अंडर अ स्कीम ही परचेज अ बफेलो, ही ब्रॉट अप सॉरी ही बॉट अ बफेलो एंड ही अटैच्ड अ वुडन कार्ट। लेटर ऑन ही अटैच्ड अ वुडन कार्ट टू द बफेलो और ही यूज्ड इट फॉर द ट्रांसपोर्टिंग ऑफ वेरियस आइटम्स। इस तरह से उसने अपनी अर्निंग को रेज किया, राइट। सो दीज वर सम एक्टिविटीज अदर देन दी फार्मिंग एक्टिविटीज। व्हाट आर दोज एक्टिविटीज? लेट्स टेक अ क्विक रिकैप वंस अगेन। डेयरी, स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग, शॉपकीपर्स, ट्रांसपोर्ट। देर आर फोर एक्टिविटीज इन विलेज पालमपुर विच आर अदर देन दी फार्मिंग एक्टिविटीज। दीज आर नोन एज नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज एंड 25% पीपल आर इन्वॉल्व इन दीज नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज। ओके, सो डियर स्टूडेंट्स, टूडे द चैप्टर इज फिनिश्ड। नाउ आई एम गोइंग टू गिव यू, एज दिस इज अ लास्ट क्लास, सो आई एम गोइंग टू गिव यू द समर वेकेशन होमवर्क, which I'll send a PDF to you. Let me clear few points that in your summer break homework, I'm going to give these NCERT questions to you. There are 14 questions. There are total 14 questions. We need not to do the question number one. You need to start with the question number second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10th, 11th, 12th. Sorry, not 12th, 13th and then 14th one. Okay, so you all are supposed to do these question, all these question in your notebook after completing your notes up to non-farming activities, right? आपको पहले नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़ तक अपने नोट्स कंप्लीट करने हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हर टॉपिक से मेंशन करना है। देन यू ऑल आर सपोज टू डू दीज एनसीईआरटी क्वेश्चंस इन योर नोटबुक एंड दिस इज़ योर समर ब्रेक होमवर्क। हैव अ गुड लर्निंग, एन्जॉय योर ऑनलाइन क्लासेस, टेक केयर ऑफ योर सेल्फ, थैंक यू।